तो यार अभी मैं आपको बैड न्यूज़ देता जाऊँ यार, जो सा हमारा कबूतरों का एक बच्चा निकला था ना यार, आज वो भी एक्सपायर हो गया यार। इसका माशाल्लाह इतना प्यारा कलर था। अभी यार सुल्तान इधर मैंने तराई निकाल दिए थे, आपको बताना ये था माशाल्लाह यार, नहलाने के बाद सुल्तान की लुक देखो कितना प्यारा निकला है था। अभी तो ये मुझे आगे पीछे नहीं जाने दे रहा था। तो यार इससे अच्छा तुम्हारा किंग है, नाम है कुछ कहता है, बस चुपचाप खड़ा ही रहता है और ये सिर्फ ना सुल्तान के साथ लड़ता है और किसी के साथ नहीं लड़ता। तो यार जो सा हमारा एक कबूतर बीमार हुआ था ना, तो यार उसकी भी मैं अपडेट देता जाऊँ माशाल्लाह यार, वो कुछ ही दिनों में ना इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, इसको भी उधर शिफ्ट कर देंगे।